A very good afternoon to all the students. This is Professor Mohammad Atif from Anjuman College of Engineering and Technology. Today we are going to discuss a topic on Unit 2, that is fresh concrete, in which we are going to first discuss about the batching of materials. Batching of material. Now, what is batching of materials? All of you can see that very first thing which is written here is batching and mixing. We are going to discuss about the batching of aggregates. Now, what is batching of aggregates? Batching is nothing but the measurement of aggregate for preparing a fresh concrete. Batching of any material is the measurement of that material for preparation of fresh concrete. For example, batching of cement, batching of sand, and batching of aggregate. All of this means the measurement of that particular material for the preparation of fresh concrete. Now, how the batching is done? Batching is done by two methods. Very first one is volume batching and the second one is wave batching. Now, let's discuss about the volume batching. Volume batching. As you can see, this is done according to volume. We are not going to weigh anything. We are going to use the volume method for the measurement of aggregate, cement, sand. Okay. Now, how this volume batching is done? It is done by the use of a gauge box. Now, what is a gauge box? The gauge box is nothing but a firma which is shown to you. This is the firma. By using this firma, aap volume batching karte ho. Now, firma have a particular volume. The volume of this firma is equal to the volume of one bag of cement. Volume of firma is equal to volume of a gauge box is equal to the volume of one bag of cement. Okay. Now, gauge box. Gauge box is used for measuring fine and coarse aggregate. Okay. जैसे कि हमें तीन चीज लगती है कंक्रीट बनाने के लिए, सीमेंट, फाइन एग्रीगेट एंड कोर्स एग्रीगेट. वेयर फाइन एग्रीगेट इज सैंड एंड कोर्स एग्रीगेट इज योर गिट्टी, जिसको हम गिट्टी कहते हैं. ओके, अब वॉल्यूम बैचिंग आप किसके हेल्प से कर रहे हो? बाय यूजिंग अ गेज बॉक्स. उसका वॉल्यूम कितना है? इट्स वॉल्यूम इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ वन बैग ऑफ सीमेंट. ओके, तो कैसे काम होगा ये? आपको लेबर्स यूज करने पड़ेंगे जो फर्मा भरेंगे, फर्मा भर के मेजरमेंट करेंगे. अब इफ यू आर, फॉर एग्जांपल, इफ यू आर टेकिंग कंक्रीट ऑफ ग्रेड M15, ओके, देर आर ग्रेड्स ऑफ कंक्रीट, M15, M10, M15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, अप टू 80, ओके. सो व्हाट हैपेंस? अकॉर्डिंग टू ग्रेड्स द रेशियोज आर डिफाइंड. ओके, ratios of cement, sand and aggregates are defined. So, for example, for the grade of M15 concrete, the ratio of cement, sand and aggregate is 1:2:4. That means one part of cement, two part of sand or fine aggregate and four part of coarse aggregate. Okay. So, if you are doing a volume batching and a grade M15 is given to you, so what you will do, you will simply cut the bag of cement which is going to be one part, and the volume of one bag of cement is equal to the volume of one gauge box. Okay, so simply aapne kya kiya, ek cement ke bag ko cut kiya, usme se jitna nikla aapne firma mein dala, to ye aapka one part of cement ho gaya. अब आपको सैंड लेना है तो आपको फर्मा दो बार सैंड से फिलअप करना पड़ेगा, और आपको एग्रीगेट लेना है, देन यू आर गोइंग टू टेक फोर टाइम्स द फिल्ड फर्मा विद एग्रीगेट. सो दिस विल बी द मेजरमेंट फॉर M15 ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट विच इज हैविंग अ रेशियो ऑफ 1:2:4. आई होप इट इज क्लियर टू यू. सो ये बहुत लेथार्जिक प्रोसेस है. सिमिलरली बड़े कामों के लिए यूज नहीं कर सकते, क्योंकि बड़े कामों में बहुत सारा सीमेंट सैंड एग्रीगेट लगेगा, क्योंकि बहुत ज्यादा कंक्रीट लगता है. सो दिस मेथड इज यूज्ड ओनली फॉर स्मॉल जॉब्स.
सिर्फ आप छोटे कामों के लिए इसको यूज कर सकते हो, बड़े कामों के लिए आप वॉल्यूम बैचिंग यूज नहीं कर सकते हो. द मेन रीजन इज बहुत लेथार्जिक है, टेडियस वर्क है. सेकेंड इज इनएक्यूरेट मेथड है, क्योंकि इसमें आप एक्यूरेट मेजरमेंट कहाँ कर रहे हो, आप वेइंग कहाँ कर रहे हो. ऐसा भी हो सकता है एक बार मैंने फर्मा एग्रीगेट से भरा हो तो एग्रीगेट ज्यादा आया, एक बार ऐसा हो सकता है कि एग्रीगेट कम आया, ठीक है ना. क्योंकि एग्रीगेट्स को आपको कैसे फिल्ड करना है, यहाँ देखिए हम देखते हैं. वेरी फर्स्ट थिंग, केज आर ऑल्सो कॉल्ड एज फर्मास. इट इज मेड अप ऑफ टिम्बर या स्टील. दे आर जनरली डीप एंड नैरो. या तो डीप हो सकता है, डीप होगा तो उसके पेरीमीटर डायमेंशन कम हो गए, नैरो होगा तो लेंथ ऑफ ब्रिज ज्यादा हो गए. बट ऑब्वियस बॉटमलेस गेजेस नहीं रहते हैं, हर गेज के नीचे बॉटम लगा होता है क्योंकि उसमें मटेरियल फिल्डअप करना है. तो बॉटमलेस गेजेस आर जनरली अवॉइडेड. ओके, नेक्स्ट थिंग इज वाइल फिलिंग द गेज बॉक्स. आप गेज बॉक्स जब फिल कर रहे हो, द मटेरियल शुड बी फिल्ड लूजली. आपके मटेरियल लूजली फिल्ड होने चाहिए. दैट मीन्स कॉम्पैक्शन करके नहीं फिल करोगे आप उसको, आप रॉड से दबा कर फिल नहीं करोगे, आप सिंपली उसमें मटेरियल पुटअप कर दोगे. ओके, तो क्या होगा जब आप सिंपली मटेरियल फिल करोगे उसमें लूजली, तो कभी एक बार फर्मा जब मैंने फिल किया एग्रीगेट से तो हो सकता है एग्रीगेट ज्यादा आया हो. सेकेंड टाइम जब एग्रीगेट फिल करूंगा फर्मा में तो हो सकता एग्रीगेट कम आया हो. तो देर आर चांसेस, क्योंकि आप लूजली फिल कर रहे हो तो कम ज्यादा होने के चांसेस है. तो बहुत एक इनएक्यूरेट मेथड है ये. आई होप इट इज क्लियर टू यू हाउ वॉल्यूम बैचिंग इज डन. नाउ लेट्स मूव टू द सेकेंड थिंग, दैट इज वे बैचिंग. नाउ हाउ वे, व्हाट इज वे बैचिंग? वे बैचिंग इज समथिंग विच इज इन विच द मेजरमेंट ऑफ मटेरियल इज डन बाई यूजिंग अ वेइंग मशीन. आप वेइंग मशीन यूज करोगे, वेइंग मशीन पर आप मटेरियल्स रखोगे, रीडिंग चेक करोगे और उसके हिसाब से मटेरियल्स लोगे. जैसे कि 1:2:4 का अगर रेशियो मेंटेन करना है तो 50 किलो सीमेंट या तो बैग खुद बता दिया, अगर लगता है तो आप वेइंग मशीन पर रख के चेक कर लो 50 किलो है या नहीं. 50 किलो है अगर तो आप सैंड के ऊपर जाओगे. सैंड कितना लगेगा? टू पार्ट मतलब 100 kg. आप क्या करोगे, सैंड को वेइंग मशीन पर रखोगे, 100 kg जब आएगा तब आपका एक्यूरेट मेजरमेंट हो गया. एग्रीगेट 200 kg, क्या करोगे, एग्रीगेट को वेइंग मशीन पे रखोगे, 200 वेट आएगा, ये आपका वेइंग हो गया एग्रीगेट का. आई होप इट इज क्लियर टू यू कि किस तरीके से वेइंग मशीन यूज करके आपको वे बैचिंग करना है. ओके ओके, सो व्हाट इट सेज, बैचिंग बाय वे इज मोर प्रेफरेबल कंपेयर्ड टू वॉल्यूम बैचिंग. रीजन इज as it is more accurate, and leads to more uniform proportioning. आप proportioning बराबर कर सकते हो cement sand aggregate. One part मतलब one part ही रहेगा, two part मतलब two part ही निकलेगा क्योंकि आपने weigh किया है, और four part मतलब 200 kg मतलब 200 kg ही रहेगा. Okay, अब how this weigh batching is done? It is done by three process. One is manual batching, मैनुअल वे बैचिंग, सेमी ऑटोमेटिक वे बैचिंग एंड फुल्ली ऑटोमेटिक वे बैचिंग. ओके, आगे चलते हैं, चेक करते हैं किस तरीके से तीनों बैचिंग होती है. पहला प्रोसेस, इन केस ऑफ मैनुअल बैचिंग में क्या होगा, नाम ही बता रहे हैं, सब वेइंग आपको कैसी करनी है. ऑल वेइंग एंड बैचिंग विल बी डन मैनुअली. ऑल वेइंग एंड बैचिंग ऑफ अ कॉन्क्रीट मटीरियल, ओके, ऑल वेइंग एंड बैचिंग ऑफ अ कॉन्क्रीट मटीरियल आर डन मैन्युअली. अब मैन्युअली करना है तो आप बड़े कामों के लिए तो नहीं कर सकते. अगर मुझे 15 फ्लोर्स अगर कंस्ट्रक्शन करना है, उसमें कितना कंक्रीट लग जाएगा, स्लैब में, बीम में, कॉलम में. अब इतना सारा कंक्रीट का वेइंग इंसान या लेबर नहीं कर सकते, तो ये स्मॉल जॉब के लिए ही यूज कर सकते हैं हम मैनुअल बैचिंग को. ओके, अब सेमी ऑटोमेटिक बैचिंग में क्या होता है वो देखते हैं. इन केस ऑफ सेमी ऑटोमेटिक बैचिंग, द एग्रीगेट बिन गेट्स आर ओपन्ड बाय मैन्युअली ऑपरेटिंग स्विचेस. क्या बोल रहे हैं, सेमी ऑटोमेटिक बैचिंग में एग्रीगेट या सीमेंट बोलो या सॉरी एग्रीगेट बोलो या सैंड बोलो, उन दोनों के बिन्स होते हैं आजू बाजू. बिन्स के नीचे गेट्स होते हैं, वो गेट्स को आपको स्विचेस से मैन्युअली ऑपरेटिंग स्विचेस से ऑपरेट करना पड़ता है. आप यानी स्विच दबाओगे तो गेट खुल जाएगा, मटेरियल निकल जाएगा, सैंड हो, एग्रीगेट हो, और उसके बाद गेट जो है
ऑटोमेटिकली क्लोज जाएंगे, यहाँ लिखा हुआ है देखिए आप, एंड गेट्स आर क्लोज ऑटोमेटिकली व्हेन द मटेरियल हैज बीन डिलीवर्ड। होप इट इज क्लियर टू यू कि सेमी ऑटोमेटिक मशीन में बिन्स लगे होंगे स्टैंड के, एग्रीगेट के, दोनों में नीचे में गेट्स होंगे, ठीक है ना। आप क्या करोगे, मैन्युअली ऑपरेटिंग स्विच, जो हम इंसान दबाएंगे स्विच, स्टैंड का स्विच दबाऊंगा, स्टैंड का गेट खुल जाएगा, स्टैंड जितना पार्ट चाहिए उतना निकल जाएगा, गेट एग्रीगेट का स्विच दबाऊंगा, एग्रीगेट गेट ओपन होंगे, एग्रीगेट निकल जाएगा, जैसे डिलीवर्ड हो गए ऑटोमेटिकली वो क्लोज हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसमें पार्टली द वर्क इज ऑफ मशीन एंड पार्टली द वर्क इज ऑफ मैन, सो इट इज कॉल्ड एज सेमी ऑटोमेटिक वे बैचिंग। नाउ द थर्ड थिंग इज, एज यू कैन सी हियर देयर आर बिन्स, आप देख सकते हो बिन्स है यहाँ पर, ये बिन है, सॉरी ये बिन है, ये बिन है, क्या होगा बिन्स के गेट ऑटोमेटिकली ओपन होंगे, जितना अमाउंट ऑफ मटेरियल चाहिए वो खुद ब खुद निकल जाएगा, करना क्या पड़ेगा, सिर्फ एक सिंगल स्विच को ऑन करना पड़ेगा। मशीन प्रोग्रामड रहेगी कि किस बिन से कितना पार्ट निकालना है, किस बिन से कितना पार्ट निकालना है, ओके। फॉर एग्जांपल वहां पे तीन बिन्स लगे हुए, सीमेंट का, सैंड का, एग्रीगेट का, यू जस्ट नीड टू स्विच ऑन द मशीन, प्रोग्रामिंग जो डली हुई है, सीमेंट का एक पार्ट निकालना है तो ऑटोमेटिकली गेट खुल जाएगा, एक पार्ट ऑफ सीमेंट फॉर एग्जाम्पल 50 kg खुद ब खुद निकल जाएगा, सैंड ऑटोमेटिकली निकल जाएगा 100 kg और बंद हो जाएगा, एग्रीगेट ऑटोमेटिकली निकल जाएगा 200 kg और बंद हो जाएगा, तीनों मटेरियल बेल्ट कन्वेयर पर चलेंगे, बेल्ट कन्वेयर पर डिस्चार्ज होगे, उस पर से चल के वो मिक्सर में जाएंगे, मिक्सर में ये मिक्स हो गए, मिक्स होने के बाद वो बकेट में निकल जाएंगे। आई होप दिस ऑटोमेटिक वेइंग ऑटोमेटिक वे बैचिंग इज ऑल्सो क्लियर टू यू। नाउ लेट्स कम टू द वीडियो, आई विल शो यू अ वीडियो विच विल गोइंग टू क्लियर योर व्यूज मच। Okay, let's come to the video where I'm going to show different grades, for example M20. Okay, now let me show you a video over a volume batching of concrete. Now, volume batching is done by using a furma. Wave batching is done by using a weighing machine. Now, volume batching is done by using a furma, in which all the materials will be measured by using a furma or a gauge box. Okay, for different grades of concrete, for example M20 grade, the ratio is 1:1.5:3, where one part will be of cement, 1.5 part will be of sand, and 3 part will be of aggregate. All of you must be knowing that one number of bag equals to 50 kg, that means ek bag of cement is equals to 50 kg, and 50 kg is equals to 0.035 m³ volume. ओके और आप सबको पता है वॉल्यूम ऑफ फर्मा इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ वन बैग ऑफ सीमेंट, यानी कि वॉल्यूम ऑफ फर्मा कितना हो गया 0.035 m³। सी वॉल्यूम ऑफ फर्मा इज 0.035 m³। फर्मा को आप कभी भी ऐसे फिल्डअप नहीं करोगे, फर्मा का जो अपर एंड रहेगा वो कट रहेगा, यानी कि आप उसको क्लियरली स्मूथ करोगे टॉप पे से। सो नाउ इट इज टेकिंग जस्ट एन एग्जांपल ऑफ M15 ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट, द रेशियो फॉर M15 ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट इज 1:2:4। सो फॉर 1:2:4, वन पार्ट विल बी ऑफ सीमेंट, टू पार्ट विल बी ऑफ एग्रीगेट, फाइन एग्रीगेट दैट इज सैंड, एंड फोर पार्ट विल बी ऑफ कोर्स एग्रीगेट। ओके आप क्या करोगे, टॉप एज को लेवल्ड ऑफ करोगे विद अ स्ट्रेट एज, टॉप को आप
लेवल्ड ऑफ करोगे यूजिंग विद अ स्ट्रेट एज. ओके, नाउ आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट गेज बॉक्स द मेथड ऑफ वॉल्यूम बैचिंग इज ओनली डन फॉर स्मॉल वॉल्यूम बैचिंग इज यूज फॉर स्मॉल जॉब्स. Now let's come to a wave batching process. Now the wave batching of concrete. Wave batching of concrete, हमने already discuss क्या किया है, volume batching of concrete. Now we are discussing the wave batching of concrete. Wave batching of concrete is done by three methods as we have already discussed. The very first one is manual batching, manual wave batching. The second one is semi-automatic and the third one is fully automatic wave batching. Okay. Previously, it is showing you the previous part which we have already discussed, that is volume batching of concrete, which is done for small jobs, and it is an inaccurate method. Reason is, you all know, कि weighing नहीं हो रही है, volume के approximation पे चल रहे हैं. For huge capacity of work, large capacity of work, you must need a weighing batching, wave batching process. Now, wave batching is done by three methods, manual batching and okay, now let's come to a wave batching process. Wave batching of concrete. It is showing you the previous part, that is volume batching of concrete, which we have already discussed. And that wave batching of concrete, volume batching of concrete is done for small jobs because it is an inaccurate method. All of you must be knowing that why it is an inaccurate method, because we are doing a deal on volume basis. Okay. Now let's come to a manual batching process in which all the materials will be weighed manually by using a man. Let's say, for example, M15 grade of concrete, which is having a ratio of 1:2:4. So the cement will be required of one part, sand will be required of two part. So agar ek part of cement is 50 kg, to sand lagega 100 kg aur aggregate lagega 200 kg. So ho gaya aapka manual wave batching. Now let's come to semi automatic wave batching, in which you are going to use bins of sand and aggregate. क्योंकि सीमेंट 1:2:4 अगर हम रेशियो ले रहे हैं तो सीमेंट तो सीधा सीधा बैग से निकल जाएगा वन पार्ट, सैंड लगेगा टू पार्ट, एग्रीगेट लगेगा फोर पार्ट. देख रहे हो आप, सैंड का बिन बना हुआ है, एग्रीगेट का बिन बना हुआ है, सैंड का स्विच लगा हुआ है, एग्रीगेट का भी स्विच लगा हुआ है. ठीक है ना, आप क्या करोगे, सैंड का स्विच ऑन करोगे, दो पार्ट सैंड आप स्विच को पुश करोगे और दो पार्ट सैंड निकाल लोगे. ठीक है ना, गेट जैसे आप स्विच को स्विच ऑन करोगे, सैंड का गेट खुल जाएगा और दो पार्ट सैंड आप निकाल लोगे और ऑटोमेटिकली गेट बंद हो जाएगा. सिमिलर विल बी द केस फॉर एग्रीगेट. आप क्या करोगे, एग्रीगेट का जो स्विच बोर्ड है उसमें से स्विच ऑन करोगे, उसमें से फोर पार्ट आपके एग्रीगेट निकालोगे और गेट्स को बंद कर दोगे. ठीक है, क्या होगा, आपका सैंड और एग्रीगेट जितना आपको चाहिए था वो बकेट में निकल जाएगा, बकेट में निकल जाएगा. उसमें आप सीमेंट वन पार्ट मिक्स कर दोगे और फिर उसकी मिक्सिंग कर लोगे. दिस इज हाउ द सेमी ऑटोमेटिक वे मशीन वर्क्स और वे बैचिंग इज डन. Now fully automatic, आप देख रहे होगे fully automatic में क्या हो रहा है. Fully automatic में actually यहाँ two bins दिखा रहा है, हम three bins भी use कर सकते हैं. A bin of cement, a bin of sand and a bin of aggregate. इसमें देख रहे हो आप single switchboard लगा हुआ है. Single switchboard is used for all the bins. क्या होगा, इसमें already programmed machine है ये. इसमें पहले से आप अपना grade fix कर दोगे, programmed कर दोगे 1:2:4. सिंपली आप क्या करोगे, स्विच ऑन करोगे
मशीन को, वो ऑटोमेटिकली वन पार्ट ऑफ सीमेंट ले लेगा, दो पार्ट सैंड के ले लेगा और चार पार्ट एग्रीगेट के ले लेगा, यानी कि बिन से डिस्चार्ज करेगा, बेल्ट कन्वेयर पे छोड़ेगा, बेल्ट कन्वेयर से वो मिक्सर में जाएंगे, मिक्सर में मिक्स होके पूरा सीमेंट कंक्रीट तैयार आपको बकेट में मिलेगा। आई होप इट इज क्लियर टू यू। दिस इज हाउ वे वॉल्यूम बैचिंग एंड वे बैचिंग इज डन। होप इट इज क्लियर टू ऑल द स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट द ग्रेड्स ऑफ कॉन्क्रीट। Now, what is the grades of concrete? I have already told you that M15, 20, 25 are the grades of concrete. Okay, it starts with 5 till 80. Okay, now let's discuss about the grades of concrete. What it says that M25 grade of concrete is used for RCC work in a foundation. M25 आप कहाँ use कर रहे हो? Foundation में. M20 concrete work कहाँ use कर रहे हो? Roof slab पर, यानी कि आप slab बना रहे हो. तो आप M20 कंक्रीट यूज करोगे, M25 फाउंडेशन में यूज कर रहे हो। 15 कहाँ यूज कर रहे हो? पीसीसी वर्क में। आप एक चीज देख रहे होगे कि जैसे जैसे ग्रेड्स नीचे आ रहे हैं, वर्क जो हमारा वर्क का जो क्या कहेंगे हम रिक्वायरमेंट है, यानी वर्क की स्ट्रेंथ है, वो भी कम दिख रही है। फॉर एग्जाम्पल फाउंडेशन में ज्यादा स्ट्रेंथ चाहिए रहती है, तो M25 ग्रेड। स्लैब में भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ चाहिए रहती है, तो M20 ग्रेड। पीसीसी वर्क ये कहाँ होता है? ग्राउंड फ्लोर का जो हमारा फ्लोरिंग होती है, दैट इज डन बाय पीसीसी। हमारे रोड में हम पीसीसी वर्क करते हैं जो ऑलरेडी रेस्टेड है ग्राउंड सरफेस पर, ठीक है ना? तो उसमें ऑलरेडी स्ट्रेंथ ग्राउंड से उसको मिल रहा है, ठीक है ना? ग्राउंड से पूरा रेस्टेड है और तो उसमें स्ट्रेंथ इतनी नहीं लगेगी, तो वो पीसीसी वर्क M15 ग्रेड से हो जाएगा। आई होप इट इज क्लियर टू यू। आगे चलते हैं। नाउ व्हाट इज M25, 20, 15? व्हाट इज दिस? व्हाई इट इज रिटन इन दिस फॉर्मेट? M रिप्रेजेंट व्हाट? 15 रिप्रेजेंट व्हाट? ऑल ऑफ यू मस्ट बी नोइंग दैट इट इज अ ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट। Where M represents something and this number represents something. As it says, M represents the mix and the number represents the compressive strength of a concrete, the minimum compressive strength of a concrete. Okay, so you will prepare a cube of 15 centimeter by 15 centimeter by 15 centimeter and you will check its compressive strength after 28 days. You will find its strength is equals to 25 newton per mm square. I hope it is clear to you. M represents the mix of cement, sand and aggregate, and 25 represents its compressive strength. Compressive strength matlab usko hum universal testing machine ya compression testing machine par test karenge, compress karke tod ke dekhenge usko 28 दिन के बाद। किसको? क्यूब को। क्यूब कितने साइज का बनेगा? 15 by 15 by 15। ऑन कंप्रेशन टेस्टिंग ऑफ इट आफ्टर 25 डेज यू विल फाइंड इट्स कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इक्वल टू 25 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। एंड सिमिलर विल बी द केस फॉर ऑल द ग्रेड्स ऑफ कॉन्क्रीट, M15, 20, 25, 30, 35, 40, एवरीथिंग। ओके, नाउ इट इज M25 or any grade of concrete have its ratio, ratio of cement, fine aggregate that is sand and a coarse aggregate. For a grade of M20, the ratio is 1:1.5:3, where one part will be of cement, 1.5 part will be of sand and 3 part will be of coarse aggregate. Okay, now you can see for normal grades of concrete jo start ho rahe M5 se leke M35 tak. Okay, normal grades of concrete which starts from M5 till M35 uska aapko compressive strength
खुद पता चल रहा है M5 रिप्रेजेंट द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, 7.5 द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, 10, 15, 20, ओके. नॉर्मल ग्रेड्स, सॉरी नॉर्मल ग्रेड्स आर फ्रॉम M5 टू M20, स्टैंडर्ड ग्रेड्स फिर अलग है. ओके, तो नॉर्मल ग्रेड्स आर फ्रॉम M5 टू M20. नाउ द स्टैंडर्ड ग्रेड्स आर M25 टू M45, M25 टू M45, एंड what it says, the higher grades are from M50 to M80. और ये सबके रेशियो है, ठीक है. देखिए आपको रेशियो कहां से कहां तक मिल रहे हैं, फ्रॉम M5 टिल M25. ओके स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो कि आपके M5 से लेके M25 तक का रेशियो इट्स गिवन टू यू, उसको हम नॉर्मल मिक्स कहते हैं, जिसके रेशियो आपको ऑलरेडी डिफाइंड है, M5, M7.5, 10, 15, 20, 25, ओके. देखिए आप M5 का रेशियो 1:5:10, 7.5 का 1:4:8, 10 का 1:3:6, 15 का 1:2:4, 20 का 1:1.53, 25 का 1:1:2. दीज आर द नॉर्मल मिक्सेस जिसके रेशियोज डिफाइंड है, उसके आगे के जितने भी ग्रेड्स है उनको हम डिजाइन मिक्सेस कहते हैं. ओके, नॉमिनल मिक्सेस बता दिया है M5 से M25, इसको नॉर्मल मिक्सेस या नॉमिनल मिक्सेस कह सकते हैं आप. रेशियोज आपको समझ गए सबके, नॉमिनल मिक्सेस. नॉमिनल मिक्स कॉन्क्रीट आर जनरली यूज फॉर स्मॉल स्केल कंस्ट्रक्शन वर्क वेयर कॉन्क्रीट कंजम्पशन इज नॉट सो हाई. आपके M5 से लेके M25 तक का जो मिक्स है, ये आप नॉर्मल वर्क के लिए, स्मॉल स्केल टू मीडियम वर्क के लिए आप यूज कर सकते हो, जिसका जिसमें कॉन्क्रीट कंजम्पशन एकदम ज्यादा नहीं होता है. ओके, वेरेज आजकल ऐसा भी है कि हम M25 और M20 को भी अब डिजाइन मिक्स करते हैं, ठीक है. वेरेवर द हाई एक्यूरेसी इज रिक्वायर्ड, बिकॉज देखिए हर जगह का वेदर अलग होता है, हर जगह कंस्ट्रक्शन वर्क की क्वालिटी अलग होती है, मटेरियल्स की क्वालिटी भी वेरी करती है, ठीक है ना. इसके हिसाब से आपका जो डिफाइंड रेशियो है वो हर बार वर्क नहीं करता है, सो आपको डिजाइन मिक्स करना पड़ता है. नॉमिनल मिक्स आपका अकॉर्डिंग टू सर्टेन फैक्टर्स जो मैंने आपसे अभी डिस्कस किया हो, उस वजह से हर जगह वर्क नहीं करते. सो फॉर द साइट वर्क वेयर द कॉन्क्रीट मिक्स ऑफ मोर देन M20 इज रिक्वायर्ड, M20 और मोर देन M20 इज रिक्वायर्ड, यू मस्ट प्रेफर और यू मस्ट गो फॉर अ डिजाइन मिक्स. ओके, फॉर अ डिजाइन मिक्स यू कंसिडर ऑल द फैक्टर्स विच आर गोइंग टू टेक प्लेस ऑन साइट. फॉर एग्जाम्पल द मटेरियल, द क्वालिटी ऑफ मटेरियल, वेदर कंडीशन, टेम्परेचर, वर्किंग कल्चर, all these things affects your nominal mix, so you must prefer to go for a design mix when it comes to consider a grade of M20 or more than that. Okay, whereas for small jobs you can directly go for the ratio, the defined ratio. Hope it is clear to all of you.